વડોદરા સ્થિત એરફોર્સ સ્ટેશન કેન્દ્રીય વિદ્યાલય ખાતે રાજ્યસ્તરનું બાલ વૈજ્ઞાનિક પ્રદર્શન યોજવામાં આવ્યું છે જેમાં એકસો પચાસથી વધુ બાળકોએ વૈવિધ્યસભર વૈજ્ઞાનિક પ્રોજેક્ટ રજૂ કર્યા હતા વડોદરાની એરફોર્સ સ્થિત પીએમ શ્રી કેન્દ્રીય વિદ્યાલય નંબર ત્રણ ખાતે એનસીઆરટી દ્વારા આયોજિત પ્રાદેશિક સ્તરની બાલ વૈજ્ઞાનિક પ્રદર્શનીનું આયોજન કરવામાં આવ્યું છે જેનું ઉદઘાટન કેન્દ્રીય વિદ્યાલયના ડેપ્યુટી કમિશનર શ્રુતિ ભાર્ગવ આચાર્ય જીતેન્દ્ર કુમાર દરોચ દ્વારા દીપ પ્રગટાવીને થયું હતું આ રાજ્યસ્તરીય વિજ્ઞાન પ્રદર્શન સસ્ટેનેબલ ફ્યુચર માટે વિજ્ઞાન અને ટેકનોલોજી થીમ પર યોજવામાં આવ્યું છે પ્રદર્શનીમાં ગુજરાતની કેન્દ્રીય વિદ્યાલયના એકસો પચાસથી વધુ બાળકોએ આધુનિક વિશ્વની જરૂરિયાતો સાથે ખૂબ જ સુસંગત અને માનવી જે સમસ્યાઓનો સામનો કરી રહ્યા છે

के थ्रू वो बताना चाहते हैं कि साइंस के तो हम क्या क्या और उन्नति कर सकते हैं और अपने देश को कैसे अग्रसर पद पर अग्रसारित कर सकते हैं तो ये एक बहुत अच्छा प्रयास है केंद्रीय विद्यालय संगठन के द्वारा जो पिछले कई वर्षों से किया जा रहा है एनसीआरटी लेवल तक बच्चे हमारे जाते हैं अभी जैसे हम बच्चों से मिलकर आए तो बच्चों ने बहुत अच्छी अच्छी चीजें बनाई हैं कुछ इनोवेटिव उनके आइडियाज हैं उनके पीछे उनके टीचर्स ने भी बड़ी मेहनत की हुई है और आगे चलकर हमें उम्मीद है कि देश ऐसे हाथों में आएगा जहाँ बच्चे अपने देश के प्रति जागरूक हो रहे हैं कैसे हम केमिकल्स को कम करके और नेचुरल चीजों की तरफ बढ़ सकते हैं बच्चों को बड़ा प्रोत्साहन मिलता है प्रतियोगिताओं में भाग लेने से वायुसेना स्थल मकरपुरा आज विद्यालय में बारहवीं राज्य स्तरीय बाल वैज्ञानिक प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है जिसमें पूरे गुजरात से सात क्लस्टर से बच्चे लगभग एक बच्चे पार्टिसिपेट कर रहे हैं हर बच्चा सात संगठन में, में, एक -एक में यहाँ से जीतने वाले प्रतिभागी ध्यान लेंगे राष्ट्रीय बाल वैज्ञानिक प्रदर्शनी के अंदर हमारा कंपटीशन है साइंस एंड टेक्नोलॉजी फॉर सस्टेनेबल फ्यूचर हमारा थीम है और मैं के मगरपुरा की हूँ और मैंने अपना प्रोजेक्ट पीजो इलेक्ट्रिक प्लेट जनरेटर अपना प्रोजेक्ट यहाँ किया। तो ये प्रोजेक्ट तो काफी टाइम लगा था मैं और मेरे जो टीम मेंबर्स थे उन्होंने मुझे काफी सपोर्ट किया और लगभग हमने एक हफ्ते में ये प्रोजेक्ट बनाया था और इस लाइक थीम जो है हमारा उसके अंदर हमारे मतलब जो काफी सारे साइंस है जो मतलब ऐसे अभी तक तो पता नहीं लोगों को वो काफी ज़्यादा इंप्लीमेंट हो सकता है लोगों की लाइफ समाचारों ना सतत अपडेट मारते टीएनएन न्यूज़ ने, न्यूज ने यूट्यूब पर सब्सक्राइब करी बेल आइकॉन प्रेस करो अने हमारी साथ ही रहो फेसबुक इंस्टाग्राम अने ट्विटर पर